तो कुल मिलाकर देखा जाए तो तेजस MK2 अभी डिले तो है, लेकिन इस पर काम करना स्टार्ट कर दिया गया है। और ऐसे में दोस्तों अगर देखा जाए तो इसको नए फंड्स तब तक एलोकेट नहीं किए जाएंगे जब तक कि भारत और अमेरिका की GE कंपनी दोनों मिलकर एक नए इंजन को बनाकर तैयार नहीं कर देती। ऐसे में दोस्तों वो पहली उड़ान जिसे हम 2024 तक देखने वाले थे या फिर 25 तक एक्सपेक्ट कर रहे थे, वो हमें 2027 से 28 तक देखने को मिलेगी। लेकिन सवाल यहाँ पर ये उठकर आता है, क्या हमारे पास कोई और ऑप्शंस है? और ऐसे में दोस्तों यहाँ पर इंजन हमारे लिए एक मजबूरी बन चुका है। ऐसे में क्या भारत यहाँ पर दूसरे ऑप्शंस की तरफ देख सकता है जहाँ पर मिलकर भारत एक ऐसे इंजन को बनाकर तैयार कर पाए जो कि 120 से 140 किलो न्यूटन तक की थ्रस्ट को जनरेट करने में सक्षम हो।